तो 2 साल बीत गया, पता ही नहीं चला कैसे 2 साल। कभी कभी ऐसा लगता है कि मतलब बस कुछ ही दिन हुए, लेकिन और कभी कभी लगता है बहुत दिन से आप सबके साथ मतलब दोस्ती है, जान पहचान है बहुत दिन से। तो फाइनली मतलब 2 साल हो गया है मेरे चैनल का। थैंक यू सो मच आप सभी को मेरे साथ देने के लिए, मेरे साथ बने रहने के लिए। गुड इवनिंग, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक और नए वीडियो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज का वीडियो हिंदी और बंगाली मिक्स्ड बना रही हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं हर रोज़ बंगाली में वीडियो बनाती हूँ और जो मेरे हिंदी फ्रेंड है वो कुछ समझ नहीं पाते हैं और वीडियो देखते भी नहीं है और वीडियो पे एक लाइक भी नहीं करते हैं। तो इसलिए सोचा कि चलो जो बंगाली है वो तो कम से कम हिंदी समझते हैं, तो इसलिए बंगाली और हिंदी दोनों में बात करते हैं। है तो आज अभी 7 बज रहे हैं। तो आज एक स्पेशल डे है। मैं भूल गई थी, मतलब भूल ही नहीं थी, लेकिन अभी थोड़ी देर मतलब शाम को भूल गई। सुबह से याद था, लेकिन अभी शाम को मैं भूल गई। तो तभी मैं जा रही हूँ कुछ हल्का फुल्का कुछ बनाने के लिए किचन में। चले साथ में। চলে আসি রান্নাঘরে। একটুখানি মানে আগেও মনে ছিল, কিন্তু আগে থেকে ভেবে গেছিলাম যে সন্ধ্যাবেলা একটুখানি পুরি করব, একটু পুরি তরকারি করব আর কি। তো ওটাই রেডি করে নিই, রেডি করে তারপরে আসছি, কেমন? কারণ এখানে মোবাইল টোবাইল আমি কোথাও রাখতে খুব অসুবিধা মোবাইল রাখা। তা রেডি করে নিই, তারপরে আসছি। আর যদি আমার চ্যানেলটা ঠিকঠাক চলতো, মানে ভালো একটা জায়গায় থাকতো, তাহলে অবশ্যই কেক নিয়ে এসে সেলিব্রেট করতাম, কিন্তু ইচ্ছে নেই। কেকটা এনে সেলিব্রেট করার মতো কোনো মানে মানসিকতা নেই। তো ঠিক আছে, একটু পুরি করে দিই। আমার বাচ্চাগুলো পুরি খেতে ভালোবাসে, তো একটু পুরি করে দিই, খুশি হয়ে যাবে ওরা, ওদের খুশিতেই আর কি। তো ওই জন্য কেকটা কিসে করলাম না, আগের থেকে এটাই প্রোগ্রাম ছিল যে একটুখানি পুরি করবো, ওদের একটু পুরি করে দেবো, খুশি হয়ে যাবে। চলো আমি রেডি করে নিই, পরে আসছি, কেমন? तो बना लिए, बना के बच्चों को दे दिए और उनके लिए भी भेज दी। और मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए, मतलब मैं और आप सब। बस पूरी तले है, और पूरी तलने के बाद मैं थोड़ा सा क्या बस चेंज की, तो ये फुला हुआ था। मुंह फुला के रखे थे, लेकिन अभी मान गए हैं। और आलू की सब्ज़ी बनाए हैं। जल्दी में क्या कर सकते हैं इतने से टाइम में। अभी 7:40 हो रहा है, तो इतने जल्दी में क्या बना सकते हैं। तो बस आलू की सब्ज़ी बनाए हैं, कुछ मसाले नहीं डाले हैं, बस हरी मिर्च और कलौंजी डाल के बस आलू की सब्ज़ी बना दी है। और ये बच्चे वैसे ये सब्ज़ी बहुत पसंद करते हैं, ये फीकी सी सब्ज़ी ये पसंद करते हैं। तो आज अगर अगले साल तक मेरा मतलब चैनल थोड़ा ठीक हो गया तो अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे, और नहीं तो ऐसे ही। पिछले साल तो मुझे इतना भी याद नहीं था, आज तो फिर भी याद मतलब कल ही याद था मुझे कि आज है 2 साल होने को है। तो थैंक यू सो मच आप सभी को, जो मेरे मतलब अभी न्यू फ्रेंड है उनको भी, और जो 2 साल से मेरे साथ है उनको बहुत ज़्यादा। क्योंकि काफ़ी सारे फ्रेंड ऐसे हैं जो 2 साल से मेरे साथ है। तो थैंक यू सो मच आप सभी का मेरे साथ देने के लिए, मेरे साथ रहने के लिए। তোমাদের সবাইকে অনেক অনেক মানে সবার জন্য অনেক অনেক ভালোবাসা। অনেকে আছো যারা একদম মানে সেই শুরুর থেকেই আমার সঙ্গে আছো, এখনও আছো, আমাকে ছেড়ে যাওনি। আমি অনেক মানে উল্টো পাল্টায় অনেক ধরনের ভিডিও করেছি, তাও মানা করেছো করতে, কিন্তু তাও আমার সঙ্গে রয়ে গেছো। তার জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ তোমাদের সবাইকে।
তবে যাই বলো আমার মানে ইউটিউব জার্নিটা আর মানে কষ্টকর না, কারণ অনেকের অনেক স্ট্রাগল করার পরেও এই জায়গাটায় মানে একটা চ্যানেলকে ঠিক জায়গায় দাঁড় করাতে পারে না। অনেক কষ্টের পরেও মানে ঠিক জায়গায় বলতে চ্যানেলটা মনিটাইজ করতে পারে না অনেক কষ্ট করেও। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাকে অতটা স্ট্রাগল করতে হয়নি, একমাত্র আমার ওই নোজ রিংয়ের ভিডিওর জন্য, যেটা এখন আমি আর করতে চাই না। সত্যি কিন্তু তাই আমার নোজ পিন ওয়্যার অ্যান্ড রিমুভের যে ভিডিও আর আমার যে সেপ্টেম্বর প্রিন্সিংয়ের ভিডিও, এই কয়েকটা ভিডিও দিয়েই কিন্তু আমার চ্যানেলটা মনিটাইজ হয়েছে। আর স্নিজিং ভিডিও, এই কয়েকটা ভিডিও দিয়ে আমার চ্যানেলটা মনিটাইজ হয়েছে। কিন্তু এটা আমি চাইনি, আমি কিন্তু ডেলি ব্লগ দিয়েই চ্যানেলটা মনিটাইজ করতে চেয়েছিলাম, কিন্তু ওই বুঝতে পারিনি যে এটা করলে এমন হবে, বুঝতে পারিনি, সত্যি বুঝতে পারিনি। অ্যাকচুয়ালি তো ইউটিউব সম্বন্ধে আমার কোনো রকম ধারণা ছিলই না, কী করলে কি হবে না হবে, তাই এই ভুলগুলো করেছি। যদি না করতাম তাহলে হয়তো আমার চ্যানেলের ভিউজটা অন্যরকম থাকতো, আর কিংবা আমার চ্যানেলটা হয়তো এখনও মনিটাইজ হতোই না, সেটাও হতে পারে, হতেই পারে। এবার যেটা হয়নি আমি তবে এখন বর্তমানে তোমরা যে কজন আমার সঙ্গে আছো আমি হ্যাপি আছি, ভালো আছি। এভাবেই সঙ্গে থেকো আগামী দিনেও, কারণ চ্যানেলটা আমি বন্ধ করছি না। ভিউজ যতটুকুই আসুক না আসুক, চ্যানেল তো বন্ধ করবো না, থাকবেই, এভাবেই চলতে থাকবে। টুকটাক অল্প স্বল্প যাই ভিডিও করব, সেটাই যেখানেই যাই যেটাই করি সেটাই তোমাদের সঙ্গে শেয়ার করব। এই तो मैं ये कह रही थी कि आप सब मेरे जैसे मेरे साथ हो वैसे ही मेरे साथ बने रहना आगे भी, और मैं ऐसे ही जैसे ब्लॉग डाल रही हूँ, कभी ब्लॉग डाल रही हूँ, कभी घूमने जा रही हूँ, अब से बात करने के लिए आ रहे हैं, ऐसे ही वीडियो डालते रहेंगे, ऐसे ही मेरे साथ बने रहना। और लाइव तो आऊँगी कभी कभी हफ्ते में एक दिन लाइव आऊँगी। तो ये ठंडा हो चुका है, तो ये पहले ले ही लेते हैं। तो ये फर्स्ट आप सभी के लिए। केक तो नहीं लाई मैं, बताई कि केक लाने जैसा मूड नहीं था कि केक ला के सेलिब्रेट करें, तो बसने वाला आप सबके लिए। ठीक है, अब मोबाइल में तो मैं दे ही नहीं सकती, तो यहाँ पे रख रहा है ये आप सबके नाम, ठीक है। नेक्स्ट ईयर अगर ठीक ठाक रहा तो ज़रूर केक ला के सेलिब्रेट धूमधाम से। वैसे भी गर्मी बहुत है और कुछ इतनी गर्मी में ना कुछ करने का मन नहीं करता, ठंडा के सीज़न में ठीक है। बच्चे बहुत पसंद करते हैं पूरी और सब्ज़ी, ये आलू की सब्ज़ी। तो बच्चों का मन खुश हो गया जब बताई कि पूरी तलने वाली हूँ, तो खुश हो गए दोनों ही। तो आयान कहा कि ट्यूशन चला गया और आबिर भी पढ़ने बैठा है घर पे। बात कर लो पहले, बाद में खा लूँगी। আজকে সকালে হিন্দি বলবো না বাংলা বলবো কিছু বুঝে পাই না কোনটা বলবো। तो आज नहीं कल पिछली रात को शायद, पहले तो कभी ब्लॉग देखी नहीं मैं उनका। वो कल एक दीदी गुजर गई, यूट्यूब चैनल था उनका भी, और अच्छा ही चैनल भी अच्छा ही चल रहा था, लेकिन कैंसर से उनकी डेथ हो गई कल। बहुत बुरा लगा मुझे। पहले तो कभी इनका वीडियो सामने कभी आया भी नहीं, किसी ने शेयर भी नहीं की, और
जब वो नहीं रहे, अभी वीडियो सामने आ रहे हैं और अभी सब वीडियो बना रहे हैं उनको लेके। तो मैं आज फिर उनके चैनल पे गई, देखी वीडियो, तो बहुत बुरा लगा। कैंसर मतलब मुझे ना उनके चैनल पे जाके बहुत बुरा लगा। मतलब जितना मुझे लगा, और सब जैसे बोल रहे थे वीडियो पे, तो पैसों की वजह से ही मतलब फुल ट्रीटमेंट अच्छे से नहीं हुआ शायद। मतलब टाइम रहते अगर वो ट्रीटमेंट करवा लेते तो अच्छा होता। वीडियो में व्यूज़ है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है जितना ज़्यादा व्यूज़ दूसरों के वीडियो पे होते हैं। जैसे जो वालगढ़ वीडियो बनाते हैं उनके वीडियो पे जो जैसे व्यूज़ आते हैं, वही ना। मैं बस ये ना सोचती हूँ कि यूट्यूब भी बस उन्हीं लोगों को प्रमोट करते हैं। अभी जो लोग देखना पसंद करते हैं उसी वीडियो को ज़्यादातर प्रमोट करते हैं यूट्यूब भी, लेकिन जिनको ज़रूरत है उसे कोई भी नहीं देखते हैं। बहुत बुरा लगा मुझे ऐसे। मतलब हंसते खिलते ज़िंदगी अचानक से मौत की मतलब सो गए। बहुत बुरा लगा सच में। पहले कभी नहीं देखी उनकी वीडियो, आज ही देखी। और आज तो मतलब बिल्कुल सारे जितने भी सारे यूट्यूबर हैं शायद सब उनको लेके वीडियो बना रहे हैं, उनके वीडियो डाल रहे हैं। कि वो जब एक वीडियो डाले ना भैया ऐसे कि शायद मरने से कुछ देर पहले की वीडियो है, कुछ बता रहे थे, इशारे से समझा रहे थे, मतलब बात भी नहीं कर पा रही थी। सच में आंखों में आंसू आ गया देखी कि कैसे मतलब सब कुछ ख़त्म हो जाता है। और यहाँ पे मतलब जो लोग इतना कुछ कर रहे हैं, कोई मतलब एक बार के लिए भी ऐसा नहीं सोचते हैं। टाटा। आज मतलब बस बर्थडे तो कुछ मनाए नहीं, बर्थडे तो नहीं है, चैनल का बर्थडे है, मेरा बर्थडे थोड़ी ना है। वैसे आज मेरा मतलब मेरे जो सर्टिफिकेट है उसमें आज मेरा बर्थडे है, तो इसी हिसाब से मैंने आज चैनल ओपन की थी, मतलब फर्स्ट वीडियो डाली थी। तो पेपर के हिसाब से आज मेरा भी बर्थडे है और मेरा चैनल का भी। वैसे आज मेरा बर्थडे नहीं, मेरा बर्थडे 11 मार्च को। गुड नाइट। सब अच्छे से रहना, खुश रहना और स्वस्थ रहना। और ज़िंदगी का सच में कोई भरोसा नहीं है कि कल मैं रहूँगी या ना रहूँ। कोई भी कल होना हो, एक मतलब बात है ना कि कल होना हो, सच में कल होना हो। अगर ज़िंदा रही तो ज़रूर मिलेंगे। गुड नाइट।